bicior. अभी तो डिटेल्स भी आ रही हैं, कहीं पे तो लाइटिंग स्ट्राइक्स भी हैं, जैसे जो गोरीपुरा पालपुरा एरिया है और सुने के मुताबिक वडवन एरिया में भी कुछ हुआ और जो बारिशें हुई और तेज हवाएं चली हैं, इसकी वजह से लाइंस कई अंडर फॉल्ट है, कहीं पेड़ भी गिरे हैं, जैसे बेमना डिग्री कॉलेज जो मेन रोड है वहाँ पे पेड़ गिरे और बाकी जगह भी कई जगह पेड़ गिरे, जिसकी वजह से लाइन अंडर फॉल्ट है। लेकिन हमारे लोग निकले हैं, रेस्टोरेशन हैज बीन टेकन अप और इंशाल्लाह शाम तक बेहतर लाइनें रेस्टोर हो जाएंगी। जैसे हम देख रहे हैं कि श्रीनगर का आधा शहर अभी मुनक़ता है बिजली से, तो कब तक रेस्टोरेशन का अभी आप ये अगले 2 घंटे में मेजर लाइंस मेरे ख्याल में रेस्टोर हो जाएंगी। सर शुक्रिया DK वेब टीवी से बात करने के लिए, थैंक यू।